हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज मेरे पास है होंडा डियो और BS6 FI वेरिएंट। और इस गाड़ी का जो प्रॉब्लम लेके मेरे पास आया है इंजन के अंदर साउंड, और इंजन के काम कुछ दिन पहले किया है। तो फर्स्ट आपको साउंड सुनाना चाहता हूँ। तो जो दोस्त काम सीख रहे हो, जिसके पास होंडा डियो BS6 वेरिएंट है, वो दोस्त पूरा वीडियो देखिए। आपके साथ भी इसी तरह प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको कैसे सॉल्व करना है। तो फर्स्ट साउंड को सुन लीजिए, उसके बाद कैसे सॉल्व होगा वो भी देख लीजिए। देखिए दोस्त, ये बाहर करने का काम अभी होने वाला है। ये बाहर करना है और ये बाहर करके आपको दिखाना चाहता हूँ। फर्स्ट आपको ये जो वाल्व नया डाला है वो भी आपको दिखाना चाहता हूँ। पिस्टन का हालत भी आपको दिखाना चाहता हूँ। ये सिर्फ प्रॉब्लम है साउंड का। और जो दोस्त ने पहले काम किया है पिस्टन का वाल्व का जो काम किया है वो ऑयल कमी होने की वजह से किया है। और उसके बाद जो साउंड का जो क्लियर होना चाहिए वो क्लियर नहीं हुआ है, उसके बाद ही मेरे पास आया है। तो अभी ये बाहर करके आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए दोस्त, ये हेड को बाहर करने का काम हो गया। आपको दिखाई दे रहा है ये जो वाल्व पहले मैंने बताया था कुछ दिन पहले काम किया है, और मेरे पास वही मैकेनिक दोस्त ने ही लेके आया है ये साउंड का इशू की वजह से। और देखिए मैंने खुला हूँ, आपको दिखाई दे रहा है। और पिस्टन भी नया डाला है। ये जो पिस्टन आपको दिखाई दे रहा है, ये पिस्टन भी नया डाला है। ये पिस्टन डालने के बावजूद ये जो साउंड का जो इशू था, पहले दोस्त के पास ले आने के पहले इस तरह साउंड था। और वो दोस्त ने ये जो पिस्टन और वाल्व नया डाला है, गाइड भी नया डाला है, उसके बावजूद जो साउंड का प्रॉब्लम वो सॉल्व नहीं हुआ है, और उसी वजह से मेरे पास लेके आए हैं। तो देखिए दोस्त, अभी ये साउंड का जो प्रॉब्लम तो फर्स्ट आपको सुनाई दिया है, किट किट करके साउंड आ रहा था। और किट किट करके साउंड देखिए ये रॉकर की वजह से आता है। तो फर्स्ट मेरे को दोनों 8 नंबर को खोलना है, और दोनों 8 नंबर खोल के देखना है ये जो रॉकर को ही देखना है मेरे को फर्स्ट, और कैम को दोनों को ही देखना है। तो देखिए दोस्त, ये तो बाहर करने का काम हो गया, आपको दिखाई दे रहे है और मेरे को भी दिखाई दे रहे है। और ये बाहर करने के बाद मेरे को एक चीज़ और भी दिखाई दे रहा है, दोनों रॉकर का जो डिज़ाइन वो अलग है। फर्स्ट आपको वो देखना चाहता हूँ। देखिए पहले वाला जो रॉकर जो एग्जॉस्ट साइड में डाला था, इसका देखिए डिज़ाइन अलग है। और देखिए इनटेक साइड में सेट हुआ था, इसका डिज़ाइन भी अलग है, आपको दिखाई दे रहा है। और उसके बाद और एक चीज़ आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए जो कैम का अंदर जो मार्क आपको देखना चाहता हूँ। देखिए कैम के अंदर देखिए इनटेक साइड में डाला था, और देखिए कैम का जो हालत किस तरह हुआ है वो दिखाई दे रहा है। और देखिए ये एग्जॉस्ट की तरफ देना चाहिए, और एग्जॉस्ट की तरफ ही डीकम्प्रेशर सेट हुआ रहता है। देखिए आपको देखना चाहता हूँ, ये जो रॉकर एग्जॉस्ट की तरफ देने से क्या होता है, ये जो बेयरिंग आपको दिखाई दे रहा है एक कैम के ऊपर से घूमता है, और ये वाला जो डीकम्प्रेशर उसके ऊपर काम करता है। देखिए इस तरह देखिए ये बाहर की तरफ आया है, आपको दिखाई दे रहा है ये जो बाहर की तरफ आया है। देखिए, और दोस्तों मेरे को तो लग रहा है इसी वजह से जो साउंड वो आ रहा था। अभी ये मेरे को एग्जॉस्ट की तरफ देना है, और जो एग्जॉस्ट की तरफ सेट हुआ था वो मेरे को इनटेक की साइड देना है, और देके सेट करना है, और सेट करके आपको साउंड भी सुनाना है। तो फर्स्ट ये सेट कर लेते हो इस तरह। देखिए ये इसी तरह से सेट कर लेता हूँ, इसी तरह से। तो ये टोटली सेट करने के बाद ये जो रॉकर का गैप का जो मेजरमेंट होता है वो भी आपको बताना चाहता हूँ। तो फर्स्ट ये हेड इधर ही सेट करता हूँ, उसके बाद बाइक के अंदर सेट करने का टाइम जो रॉकर का एग्जैक्ट मेजरमेंट होता है वो आपको बताना चाहता हूँ। फर्स्ट ये सेट कर लेता हूँ। देखिए दोस्त, हेड तो सेट करने का काम हो गया, अभी मेरे को टाइमिंग को सेट करना है।
और टाइमिंग सेट करने का टाइम, मैग्नेट का मार्क आपको देखना है। देखिए मैग्नेट का जो मार्क वो सिलेंडर बराबर होता है, मिडिल बराबर सिलेंडर का, आपको वो अच्छा से दिखाना चाहता हूँ। देखिए एक कैमरा से देखिए, ये जो मार्क आपको दिखाई दे रहा है मार्क, ये मार्क सिलेंडर का मिडिल बराबर होना चाहिए और उस टाइम जो पिस्टन वो ऊपर होता है और उस टाइम आपको टाइमिंग सेट करना है। और देखिए टाइमिंग सेट करने के टाइम ये जो कैम इस तरह फ्री होना चाहिए और जो टाइमिंग का जो इस पॉकेट का जो मार्क आपको वो अच्छा से बाहर करके देखना चाहता हूँ। देखिए देखिए ये जो मार्क और ये मार्क, ये दोनों ये बराबर होना चाहिए इस तरह। तो अभी वो टाइमिंग को सेट कर लेता हूँ। उसके बाद ये जो भाल्व का क्लियरेंस कितना देना है वो भी बताना चाहता हूँ। तो फास्ट टाइमिंग सेट कर लेता हूँ। देखिए दोस्त, ये टाइमिंग सेट करने का काम हो गया, आपको दिखाई दे रहे। और टाइमिंग का जो देखिए ये टेंशनर का जो स्क्रू वो भी सेट हो गया, आपको दिखाई दे रहे। ये टाइमिंग का काम हो गया। अभी रॉकर का जो गैप का जो मेजरमेंट वही करना है। और रॉकर गैप का मेजरमेंट देखिए, इंटेक साइड जो कार्बोरेटर थ्रोटल बॉडी होता है वो इंटेक साइड कहता है और इंटेक साइड का गैप का जो मेजरमेंट होना चाहिए 0.08 mm। और एग्जॉस्ट साइड जो साइलेंसर साइड वो साइड होना चाहिए 0.12 mm होना चाहिए। तो अभी ये दोनों का गैप का मेजरमेंट कर लेता हूँ। उसके बाद स्टार्ट देखिए, साउंड का जो इशू था पहले सुनाया, वो साउंड सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है वो भी देखना चाहता हूँ। देखिए दोस्त, ये टोटली काम हो गया है। और देखिए मैंने सब कुछ पहले जिस तरह था उस तरह है। मैंने अभी स्टार्ट देखिए पहले आपको साउंड सुनाया था, अभी फिर से साउंड सुनाना चाहता हूँ। और देखिए सिर्फ एग्जॉस्ट को मैंने सेट किया हूँ। अभी स्टार्ट देखिए आपको साउंड सुना लेता हूँ। उसके बाद देखिए तो साउंड सही हो गया है। देखिए ऑयल भी बाहर आ रहा है। दोस्तों मैंने इस वीडियो के ज़रिए से थोड़ा बहुत जितना जानकारी बताने की कोशिश की वो ज़रूरी अच्छा लगा होगा। और पहली बार आप मेरे चैनल में आए हो तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और बाजू में बेल आइकन रहता है उसको दबा के जाइए नेक्स्ट वीडियो को अपडेट पाने के लिए। आज इतना है बस। ओके बाय दोस्तों।